शदीद खांसी हो तो क्या मस्जिद की जमात छोड़ सकते हैं? अगर मुझको इंतहाई शदीद खांसी आ रही हो और मैं मस्जिद में जाकर जमात से नमाज़ पढ़ूं कि दूसरे नमाजियों को तकलीफ़ होगी, तो क्या मुझे घर पे नमाज़ पढ़ना दुरुस्त होगा? जी, अगर बहुत खांसी आ रही है तो वाकई नमाजियों को बड़ी तकलीफ़ होती है, तो ऐसी सूरत में घर पे ही नमाज़ पढ़नी चाहिए। नमाजियों को तकलीफ़ से बचाना चाहिए, लेकिन घर पे आप जमात कराएं, अख्पल तरीके से नमाज ना पढ़ें आप।